भिवंडी शहरातील वार्ड क्रमांक पाच निजामपुरा येथील तीन बत्ती ते गुलजार कोल्ड्रिंक हॉटेल चांदारा मस्जिद पर्यंत खड्डे भरण्याचे काम सुरू करण्यात आले आहे या परिसरातील रस्त्यांची अत्यंत दुरावस्था झाल्यामुळे वाहन चालक व नागरिकांना त्रास सहन करावा लागत होता दरम्यान मयूरस विलास पाटील व मयूर विलास पाटील यांनी या परिसरात रस्त्यांची पाहणी करून विलास पाटील यांच्या माध्यमातून या परिसरात तातडीने दखल घेऊन खड्डे बुजवण्यात आले या परिसरातील स्थानिकांचे म्हणणे असे आहे की गेल्या एक वर्षापासून या रस्त्यांची दुरावस्था झाल्यामुळे या रस्त्यांबाबत विलास पाटील यांना सांगितले असता त्यांनी आश्वासन दिले की येत्या दोन ते तीन दिवसात खड्डे भरण्यास सुरुवात केली जाईल सविस्तर बातमी अशी आहे की भिवंडी शहरामध्ये खड्ड्यांचे साम्राज्य पसरले असून भिवंडी महानगरपालिका याकडे दुर्लक्ष करीत आहे लहान मोठे अपघात होऊन वाहन चालक व नागरिक हैराण झाले आहेत उपस्थित असलेले समाजसेवक जुनेद पालेकर अजय डायरे सभी काबाडी अंबर काबाडी जिशांत पटेल आदी स्थानिक नागरिक रहिवाशी यांनी विलास पाटील मयुरेश पाटील मयूर पाटील यांना मनापासून आभार व्यक्त केले आहे मयूर पाटील पुढे बोलताना सांगितले की या परिसरातील गटाऱ्यांची साफसफाई न झाल्यामुळे गटारांचे पाणी रस्त्यावर जमा झाल्या रस्त्यांची दुरावस्था झालेली होती म्हणून या रस्त्यावर जेसीबीच्या सहाय्याने खड्डे भरण्यासाठी काम सुरुवात केली आहे टेंडर पास झाल्यावर पुढे रोडची कामे लवकरच बनवण्यात येतील यापुढे अशीच कामे करत राहू असे शेवटी सांगितले काम आम केलाय आमच्या आली आम्ही पहिल्यांदा म्हणजे एवढा नाही आमचे कमर गेलेले माझी वय झालेली आहे सत्तर मी इथून गाडी घेऊन जातो माझी कमर मोडलेली आहे पण आज जे काम केलं आहे मयूरनी इकडे ते माझ्या मनासारखा केला आहे ना पुरे आमचे सोसायटी आमचे मोल्लेवालेला लय भराव लागलेला आहे आज हे काम एकदम फिक्स झालेलं आहे मी त्याच्या त्याला माझ्या मनाप्रमाणे धन्यवाद देता हूँ हिदय नहीं धन्यवाद देता नाम जी आलिपन धन्यवाद देते चर्चा नहीं है फिलहाल इस काम की चर्चा है काम करने सब लोग हमारे पास आए कि काम का इतना इशूज है हमारा रोड का इतना तकलीफ है तो हमने उनको बोला फिलहाल हम काम करेंगे चुनाव का बहुत टाइम है चुनाव के टाइम देखेंगे क्या करना है फिलहाल अभी काम करेंगे काम के बाद ही जो भी आएगा जैसे करेंगे अच्छा जो अभी कैसा है बारिश ज्यादा होगा तो थोड़ा रह जाएगा क्योंकि अगर यहाँ रोलर चला नहीं सकते क्योंकि यहाँ पाइप बहुत है पाइप अगर पाइप टूट जाएंगे तो लोगों के घर में पानी आना बंद हो जाएगा तो उसके लिए मेंटेनेंस भी करना पड़ेगा तो फिलहाल के लिए हमने वो जे करके मटेरियल है वो पूरा ज़्यादा बिछा दिया है ज़्यादा बारिश नहीं होएगा तो पूरा एक डेढ़ महीना टिकेगा गणपति तक टिक जाएगा और उसके बाद धीरे धीरे बाद में जैसा यहाँ का अपन टेंडर प्रोसेस करके बाद में यहाँ से हम रोड बनाना चालू कर देंगे क्या उसके बाद मेन ऐसा इशू बताता हूँ मैं आपको कंस्ट्रक्शन खराब नहीं होता हम रोड बना के देते हैं रोड बनाते हैं मेन इशू आता है गटर बाजू बाजू से ना गटर आती है कहीं नहीं आती है और वहाँ गटर जाम होने की वजह से पानी वहाँ रोड पर जम जाता है और पानी जमने के बाद वो रोड पर खड्डा हो जाता है तो एक तरफ जब खड्डा होएगा तो धीरे धीरे गाड़ी चलने के बाद पूरी तरफ से क्रैक बढ़ेगा और सीधा बाद में पूरा एरिया पूरा वो खड्ढे में जाएगा इसके लिए इशू ऐसा है नगर पालिका ध्यान दिए देना चाहिए गटर नाली सफाई बराबर होनी चाहिए हर डी रोड पर जो गटर जाता है वो गटर का साफ सफाई होता नहीं बराबर से हम इतना सर्वे किए हैं बहुत सारा सर्वे किए लेकिन इशू एक ही है कि लोग बोलते सफाई हुआ है जो टेंडर लेता है उनको ध्यान देना चाहिए कि सफाई नहीं हो पा रहा है इसके लिए रोड खराब होता है तो पानी अगर पे जमा होगा तो ऐसे खराब बनेगा पिछले एक सालों से रोड की हालत बद से बदतर हो चुकी है तो ये काम के मसले को लेके हम गए विलास पाटिल साहब के पास में उन्होंने हमको आश्वासन दिया कि हम दो से तीन दिन में आपके लिए एटलीस्ट इतनी व्यवस्था करेंगे कि आपको आने जाने में जो तकलीफ हो रही है वो नहीं होगी फिर उन्होंने मयूरोज भाई को भेजा उनके थ्रू आज ये काम स्टार्ट हुआ और अलमदुल्ला आप देख सकते हो जहाँ तक आपकी नजर जाएगी जो खड्डे थे लगभग वो बंद हो चुके और आपको एक इससे ज्यादा है कि हम इसके ये काम को लेकर कम से कम तीन से चार बार महेश साहब के पास गए सिर्फ आश्वासन मिला कोई काम नहीं हुआ उनको तीन बार मैंने इधर की पूरे वार्ड की वीडियो बना के सेंड किया कोई रिप्लाई नहीं आया फोन करो तो फोन नहीं उठाते तो उसके लिए हम सबको विलास चाहिए विलास ही विकास है मयूरेश भाई का पूरे एरिया की तरफ से उनकी टीम का पूरे एरिया की तरफ से तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और हमें आगे भी इससे उम्मीद है कि इस तरीके की अगर कोई प्रॉब्लम आती है हमको तो इनशाला वो हमारे साथ में कंधे से कंधा मिला के खड़े रहेंगे और हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे से का ये चांद तरह मस्जिद तक जितने खड्डे थे उसके ऊपर अभी टेम्पररी बेसिस पे राबिट डाला गया है आगे हमको और आश्वासन दिया गया इन बारिश रुकते ही कुछ अच्छे की उम्मीद है हमें भी तकलीफ की बात ये है कि हमारे नाम से व्यवंटी निजामपुर महानगर पालिका चलता है और सबसे खस्ता हालत हमारी है ना हमारे पास रोड है ना हमारे पास पानी है हम हर मेरे तो कितने वीडियोज वायरल हुए पानी को लेके हर चीज को लेके लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई उस दिन हम लोग उलास पटेल साहब को मिले और बहुत जल्दी उन्होंने हमको रिजल्ट दिया उसका मयूर आया और मेरा दोस्ती है बहुत जल्दी उन्होंने काम स्टार्ट किए अभी बारिश का टाइम है जितना हो सकता है वो लोग कर रहे हैं इनशाला आगे कुछ अच्छा होएगा और मैं आपके सबके माध्यम से आज बोल बोलना चाह रहा हूँ आज तक जो हुआ वो हुआ हम लोग पर्सनल हमारे घर के लिए नहीं कर रहे आज के बाद जो निजामुर के लिए खड़ा उसके लिए हम खड़े ये इतना बोल के मैं मेरे दो वर्ड खत्म करता हूँ जय हिंद जय महाराष्ट्र